हेलो एवरीवन, दिस इज डॉक्टर स्मृति। आज मैं बहुत टाइम बाद वीडियो बना रही हूँ। जब मैं ऐसे वॉक करने निकली बाहर तो मम्मी ने बोला कि बाहर मत जाओ, ठंडी हवा चल रही है, तुम्हें ठंडी लग जाएगी, कॉफ हो जाएगा। तो मेरे माइंड में एक मेडिसिन आई, तो मैंने सोचा आपसे शेयर करूँ। अगर आपको मान लीजिए आप बाइक से आ रहे हो, ठंड लग गई ठंडी हवा की वजह से, या फिर आप वॉक कर रहे हो तब ठंड लग गई, उसकी वजह से आपको अचानक से खांसी हो गई या फीवर हो गया, तो उसमें एकोनाइट बहुत अच्छी काम करती है। अगर आपको ऐसे सिम्टम्स है तो आप इसको मेडिसिन को ले सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।